हेलो गाइस, ये मैंने पिछले बार बनाया था कुछ प्रोजेक्ट। और ये देख सकते हैं मेरा 5000 वाट ड्राइवर बोर्ड जो कि बहुत गंदा हो चुका है और यहाँ रखा हुआ है। दूसरा कंप्लीट नहीं है, ये भी थोड़ा कंप्लीट हुआ है। और कुछ और बोर्ड है मेरे पास, 500 वाट का ये बोर्ड है। और दूसरा ये देख सकते हैं 500 वाट क्लास डी एम्पलीफायर बना रहे थे, ये भी नहीं बनी है। और देख सकते होंगे ये मैंने कुछ बनाया था, उसमें धूल मिट्टी बहुत जमी पड़ी है, बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी जम गई है और यहाँ पड़े हुए हैं। साइड में रख देते हैं और देखते हैं क्या। देख सकते हैं कुछ ये आउटपुट लेवल बनाया था डबल चैनल का, इसकी आईसी नहीं मिल पाई थी। और ये सिंगल वाली बनाया था, इसमें देख सकते हैं आईसी लगी हुई है LM 4514, ये सक्सेस हुआ है, ये चल ही रहा था। और ये मेरा अधूरा पड़ा है 5000 वाट ड्राइवर बोर्ड, कुछ कंपोनेंट फिल कर दिए गए हैं और कुछ बाकी भी हैं। ये मेरा एक वेस्टेबल बोर्ड, ये देख सकते हैं डबल आईसी वाला, ये भी वर्क कर रहा है, अच्छा नहीं वर्क कर रहा, थोड़ा प्रॉब्लम है इसमें, इस पर थोड़ा काम करना है। और कुछ मेरे प्रोजेक्ट टूट फाट गए हैं, ये पड़े हैं। और ये मेरे प्रोजेक्ट रखे हुए हैं, ये मैंने हाल ही बनाया था एक ट्रांसफार्मर टोरेडल वाला, देख सकते हैं हाथ भी है, पता भी नहीं है, हाँ एक हाथ से है। और ये मेरे एम्पलीफायर के कैबिनेट देख सकते होंगे, ये इसमें असेंबल करना है, किस दिन आपको दिखाएंगे ये एम्पलीफायर ऑन करके। जब तक के लिए अलविदा।